बारिश के बाद शहर का मौसम सुहाना होते ही लाहौरियों ने रुख किया है अपने पसंदीदा खाबा पॉइंट्स का। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। अली रजा वहीं मौजूद है, उनसे जानेंगे। अली रजा, बताएगा आप कहां मौजूद हैं और इस वक्त क्या देख रहे हैं? शहरी किस तरह से मौसम को लुत्फ उठा रहे हैं? बिल्कुल, इस वक्त मैं गढ़ी शो के इलाके में खलीफा सजी पर मौजूद हूँ, जहाँ पर लाहौरियों का एक जमे गफ़ीर है। चूँकि आज मौसम काफ़ी ज़्यादा खुशगवार हो चुका है और गर्मी की जो एक शिद्दत थी वो टूट चुकी है, तो मौसम को एंजॉय करने के लिए लाहौरी घरों से निकलते हैं और ख़ासकर जो खाबे हैं जिनमें सज्जी है, बारबेक्यू है, इसको काफ़ी पसंद करते हैं। हमारे साथ यहाँ पर इस वक्त लाहौरी मौजूद भी हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बताइएगा, मौसम खुशगवार है, आप लोग यहाँ पर सज्जी खाने के लिए आए हैं, तो क्या कहेंगे आप इस सवाल में? माशाल्लाह से दोस्त इकट्ठे हुए थे, हमने कहा जाके एंजॉय करके आते हैं, तो आ गए गढ़ी शो में। कहाँ पे जाना है? यहीं पे आना है। सर आप क्या कहना चाहेंगे? जी माशाल्लाह वेदर अच्छा है तो इसलिए माहौल बना हुआ है, आके लगे हुए हैं एंजॉय करने। अच्छा जी, बिल्कुल वाकई वेदर तो बहुत ही खूबसूरत हो गया, चूँकि आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा थी और जैसे ही बारिश हुई, गर्मी का जोर टूटा, तो उसके बाद लाहौरियों ने मुख्तलिफ खाबा पॉइंट्स का रुख करते हैं, जैसे बारबेक्यू हो गया, सज्जी हो गया, धुम्बा कढ़ाई होगी। हमारे साथ यहाँ पर कुछ और लाहौरी भी मौजूद हैं जो कि बहुत दूर से आए हैं इसको एंजॉय करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। किस बारे में? सर सज्जी के बारे में, मौसम के बारे में क्या कहेंगे? मौसम बहुत ज़बरदस्त है, सज्जी का मज़ा आ रहा है। मैं इतनी खा ली है कि मेरे दांतों में फंसी हुई है, मुझे अब निकाल लेने दीजिए प्लीज़, शुक्रिया। जी बिल्कुल, इन्होंने तो काफ़ी ज़्यादा खा ली, इनसे तो बोला भी नहीं जा रहा। हमारे साथ यहाँ पर कुछ और नौजवान भी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अच्छा सर, आप क्या कहना चाहेंगे? हमें किसी ने रिकमेंड की थी सज्जी, लेकिन बहुत मज़े की है सज्जी। मलाई बोटी ऑर्डर की है, दैट इज़ वेरी गुड एंड क्रिस्पी और बहुत मज़ा आ रहा है। मौसम भी बहुत अच्छा है। लाहौर का एक ख़ास रंग है, जब मौसम अच्छा होता है लाहौर ये बाहर निकलते हैं और इस तरह की जो खाबे हैं उसे एंजॉय करते हैं, तो इसमें आप कोई चीज़ शेयर करना चाहेंगे? देखिए, बात यह है, मौसम अच्छा हो और ओपन एयर बैठ के खाने का मज़ा तो दुबाला हो जाता है और लाइक ऐसे ही होता है। फिर मीठे भी अच्छे लगते हैं। आजकल गर्मी है लेकिन मौसम आज बहुत अच्छा हो गया है और लाइक वी आर एंजॉइंग। जी बिल्कुल, ये तो खाना खा चुके हैं, इन्होंने इतना खाना खाया कि इनके दांतों में भी वो कह रहे हैं कि हमारे बोटियां फंसी हुई हैं। हमारे साथ कुछ ऐसे नौजवान भी मौजूद हैं जो कि बड़ी बेसब्री से अपने खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। भाई आप क्या कहना चाहेंगे? आप अभी तक आपका खाना नहीं आया? ये तो आप भी मायूस हो गए बड़े। हमारे साथ यहाँ पर कुछ और नौजवान भी हैं, इनसे बात करते हैं कि इन्होंने खाने का ऑर्डर दिया और अभी तक पहुँचे। भाई क्या कहना चाहेंगे आप? जी ऑर्डर किया है अभी, तो अभी वेट कर रहे हैं। तो वो हदीस भी हाल इंतज़ार अशद्दु मिनल मौत, इंतज़ार जो मौत से भी बदतर होता है, लेकिन क्या करें, बारिश के हिसाब से हम जो मिलेगा, क्योंकि मौसम का तकाजा भी है कि एंजॉय करना चाहिए। जी बिल्कुल, मौसम बेहतर हो तो ज़रूर घरों से निकलना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए और ख़ासकर जो लाहौर की एक स्पेशलिटी है जैसे कि खाबे हैं, सज्जी है, बारबेक्यू है, उसको भी एंजॉय करना चाहिए और घरों से निकल के मौसम को तो ज़रूर एंजॉय करना चाहिए और लाहौरिये भी इसी तरह निकल रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। बिल्कुल, लाहौरिये भी निकल रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं खाबों को। बहुत शुक्रिया अली रजा, आप हमारे साथ मौजूद थे, हमें आगाह कर रहे थे।